ये है एंकर का न्यू पावर बैंक, बहुत ही स्मार्ट, बहुत ही छोटा सा। ये देखिए, ओनली फॉर आईफोन के लिए है, मेड इन आईफोन, मेड फॉर आईफोन ओनली आईपैड। देखिए इसे दिखता है, ये 12 वाट आता है। एंकर 6221 पावर बैंक, बोल्ट इन लाइटिंग कनेक्टर। अच्छी क्वालिटी में आता है ये। इसकी पैकिंग ऐसे आता है, पैकिंग खोलते हैं। ये है एंकर का ओरिजिनल, एंकर का ये ओरिजिनल हो गया क्या? एंकर का ओरिजिनल है ये ऐसे खुलता है। बस आपको कोई भी चीज़ लेके जाने की जरूरत नहीं है, केबल वेबल साथ में कैरी करने की जरूरत नहीं है। ये छोटा सा है, सिमिलर सा, 5 RMH की है। देखिए बहुत ही अच्छा है, छोटा सा है। ये देखिए, देखिए 4 खूंटी बताता है पावर। ये देखिए, बारह वाट का है, बोल्ट इन लाइटिंग कनेक्टर।